और ट्राइसेप की एक्सरसाइज थी। तो ये है मेरा रिज़ल्ट और 20 डेज़ चैलेंज कंप्लीट हो गई है। तो आप बताओ 20 डेज़ में कुछ इम्प्रूव है या नहीं है। फिर मिलते हैं। ऐसे क्या दिख रही है, दिख रही है, सॉरी। रिज़ल्ट तो मिली है, मेरे को खुद पता है। तो काफ़ी अच्छा रहा आज बाइसेप और ट्राइसेप का वर्कआउट। कीप इट अप, सपोर्ट मी एंड लाइक एंड सब्सक्राइब मारते जाओ, करते जाओ, मैं भी ऊपर जा सकूँ। आप लोग का आशीर्वाद मेरे पे बना रहेगा।